आगे आइए पार्सल भैया जी ने लाए हैं। क्या नाम भैया है आपका? मेरा मनोज नाम है। मनोज जी ने पार्सल लाया है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। फ्लिपकार्ट की तरफ से, अमेजोन है, अमेजोन की तरफ से। ओके, नमस्कार, जय श्री कृष्णा। आज हमने अमेजोन कंपनी से एक गैनारो का माइक मंगवाया है और आज इसी कड़ी में इसका हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, जो आपको हम दिखाएंगे। गैनारो कंपनी का ये है और अमेजोन से हमने मंगवाया है ऑनलाइन, तो हम ये अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं निकला हुआ है। इसमें अमेजोन कंपनी की तरफ एक स्लिप आया है, जिसमें काफ़ी इतना बड़ा हुआ है। वायरलेस माइक, इसका रसीद है ये, और ये है गैनारो का डुअल माइक। गैनारो कंपनी का है गाइस, और इसको हम अभी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये गाइस ऐसे इसमें दो माइक हैं, दो माइक है, एक कनेक्टर है टाइप सी, और एक ये है चार्जर केबल, और इसमें दो ये लगे हुए हैं ऊपर से लगाने के लिए रहेगा। ये अगर चाहे तो नॉइज़ कैंसलेशन के लिए बढ़िया रहता है गाइस। और इसके लिए रसीदें हैं, कंपनी गाइडलाइन है कुछ, गैनारो का 1 साल वारंटी कार्ड, बाकी ये इसका कंपनी तरफ से है गैनारो वायरलेस माइक्रोफोन यूजर मैनुअल। तो आप देख सकते हैं इतनी सब चीज़ें आई हैं। आउट 1100 के पास है ये इसका। तो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। आपका आभार, धन्यवाद।